नहीं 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है जरूर। मम्मी जी हाथ पैर कंधे सब दुखने लग गए हैं, बहुत कपड़े हो जाते हैं, आप एक वॉशिंग मशीन मंगा लो ना। अच्छा बहू हाथ पैर दुखने लग जाते हैं, कितने की आएगी मशीन? यही करीब मम्मी जी 20-25 हजार रुपए की। 20-25 हजार? एक बात बता, 10-12 लाख रुपया लगा के हम तुझे लेके आए हैं तो तुझसे तो कपड़े धुल ना रहे हैं, वो 20-25 हजार रुपए की मशीन क्या खा कपड़े धोएगी? चल भाग यहाँ से, हाथ से कपड़े धोकर जिससे शरीर भी सही रहता है। मशीन ला दो।